दुर्योधन लड़ा खा गई पाओ इसमें। राम राम भाई सारा ने स्वागत है आप सबका हमारे एक और नए व्लॉग में। और जब व्लॉग देखेंगे उस टाइम पर सकरात आई हुई होगी। सकरात की सारा ने बहुत सारी शुभकामना। और आज तो हैप्पी मकर संक्रांति। और आज है भाई 13 तारीख है, आज है लोहरी। तो हैप्पी लोहरी सभी को। और लोहरी, हाँ लोहरी क्या होता है? लोहड़ी, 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 लोहड़ी। हाँ चलो। यो एक हमारा थोड़ा बताओ प्रशांत तेरे बारे में। ये जाने का नाम नहीं ले रहा। शिवम के बता दे। काले और रोटी ठंडी लग रही मेरे को खाने पे। ये भाई मेरी मम्मी। राम राम जी सारा ने ठीक ठाक हो गए, खुश हो गए अपनी जगह। परमात्मा का दया करा खुश रहने चाहिए बस। कैमरे ने रोकने नहीं देगा, नून तो नून घुमाए जाओगा। और भाई बाजरे की रोटी बनाऊं और पालक पनीर का बना रखा है साग और साथ में दही। उनको स्वाद आ जाए खाकर। हमने तो खा ली, प्रशांत ने, प्रशांत के पुप्पा ने और इसकी बुआ ने। हम तो जीव लिए और ये दोनों भाई रहने हैं। तो भाई लो भाई देख लो, दिखाओ, मैं बैक करता हूँ। ले बाजरे की रोटी, हरा साग, सरसों का नहीं है तो हरा साग। पालक पनीर है भाई। अरे साग ने तो इनका शर कट्टा है, खाती अनार नूनी की बना रहे। मम्मी हम कब कहते हैं हरे साग के बारे में? शिवम कितनी बार कहता है फिर आप अच्छा नहीं बनाते तो हम क्या करें? ये भगवान है। अन्नी, हाँ तेरी प्लेट के ऊपर एक राइम सी आ रही है। चुप रहे, नहीं पूछ रही, सुननी ही नहीं है। बाजरे की रोटी, सरसों का साग, सरसों का वो हरा साग। और मुबारक हो तुमने सकरात का त्योहार। ओह नहीं, ये बनी ही नहीं, बनी नहीं। है पर बाजरे की रोटी है, पर हरा साग है, पर मोक्सी खोल ले के ना। इसने भी जड्डा लग गया बेचारी ने, क्या कर रही है अभी भाई। जड्डा हो रहा घना और अपना बचाव रखा ला के बैठे हैं। और देख ऐसे आंगली ला के बैठे हैं। सोचते होंगे ये इनका टीवी बंद करवा दिया ना। आवाज बंद करवा दी मैंने इस मारे। और देख लो भाई, एक यो टोपा और ऊपर का यो टोपा। इन्हें फूफा बती, इन्हें देख लो भतीजा ने अपने अच्छे टोपे ओढ़े बैठे है प्रशांत। और सर्दी हो रही है, सर्दी हो रही है, बचाव रखो भाई। ये सर्दी भी इसने दिल्ली में आड़ का लग गया। अपने घर चले जाकर ना उस दिन ये नुको तोड़ के मारता अंडा का पार्क में गया, कत्ती ठंड लग गई है ना। ऐसा है ना, गांव की अलग बात है, फिर शहर की अलग है। सुनाइए उसकी एक बार, दोबारा बोलिए। गांव की अलग है, शहर की अलग बात है। अच्छा, शहर में ठंड नहीं लगती ना, गांव में ठंड नहीं लगती। अच्छा रे मेरा ना भाई आड़ा तू घड़ा गुंडा चढ़ा मरे चाहे। तेरी दादी तो यूं कहती तेरा न जला हो रहा है ना हो रहा है। यो वो न्यू न जला हो रहा है, मैं बताऊंगी। इसके न जलाइयो इस मारे हो रहा है। इसका लस्सी ने जी करे तो लस्सी पी ले, मैं तो इसने देव को नया जो इससे इब नहाकर बाजली वेगा फिर हवा में घेर में नहाकर सीधा घेर में पाओगा पूछड़ा ठाकर फिर ठंड ना लगा दे क्यों है। हरियाणा ले आओ बरंडी। हरियाणा मैंने स्पेशल इस बरंडी मंगाई है जब इसकी ठंड ठीक हुई है। तो छाती कर रही है नमूनी आले की तरह और बुरा हाल हो रहा था इसका जब ये अपने करता है। ये भी ओके रिपोर्ट है इसकी है ना प्रशांत। रोज रात में माहौल बना ले। मेरे बाद ये दोनों भी ले ले। हाँ अन्य की भी खांसी बरंडी तो ठीक हुई है। अरे कल भी ना ली इसने। हाँ कल ना ली रे, क्या था ढंग से तो एक ही दिन ली है बस। क्या था ना ली रे, यूं बोला कड़वी लाग गए। लेट हो जाए टाइम। लेट हो जाए क्या रोटियां तो पहला पैक बनाना पड़ेगा तेरा। टाइम पे ले बेवकूफ जब सोया करा, जब उसने थोड़ी एक घूट गर्म पानी में लेकर जब सोया करा। वो फिर ये नहीं ये तो एक घूट एक घूट तो वो लेगा, वो बहुत कड़वी हो जाएगी। अपनी थोड़ी थोड़ी डाल के पी जाएंगे। फिर तेरे दिक्कत ज्यादा नहीं। फिर कड़वी दवाई तो बेटा कड़वी आ रहा दवाई ये तो है। तो वो हमें तो ज्यादा दे रहे हैं। ये ज्यादा नहीं दे देते होंगे, रात में तू थोड़ी सी कम लात मारे इनका अपने चुप होगा, सेट हो जाए, सो जाए। और भैया जब न बना रखी है मीठी बात और खा लो, किसी किसी ने पसंद होता। और एक वो दिखाइए और एक नई चीज और आई है, देख लो, ये देख लो भाई। काम करने का जी नहीं करता मेरी माँ का, ये भी मंगा लिया। भाई ठंड लगे
नहीं। यूं कहे भी इसका पोचा मारूंगी मैं। हाँ सब ने पता है, जब मेरा ठंड लगी ना, जब नरिया ने सजेस्ट करी थी मोप लिया तो मैंने लिया ही। और एक हमारे भाई साहब और आए हैं तो राम रवि भी तो लिया कर बैठी है बैठ गई चिपक कर नहीं। हाँ मोक्सी बेटी रहने दे तू इसने। और भाई भारी मोक्सी के इतने बाल जड़े हैं, किसी के पास कोई इलाज होता बता दियो, इतने बाल जड़े हैं। इतने तो कभी टूटे ही नहीं। हम उसने अंदर नहीं लेते क्योंकि कमड़ा में भी, गर्म कपड़ा में भी, हर चीज में हमारे बाल चिपक जाए। तो हम उसने कई दिनों के अंदर ना ले जाते। उस दिन तो हमने पर्स धोया ना, उस दिन बेचारी इसकी एंट्री कती बंद कर रखी है। 5 दिन पड़ेगी बर्फ पड़ेगी तो ना नीचे वाले रूम में रखा, न्यू नहीं है क्या, महीने बाहर रखा। कहाँ बर्फ पड़ेगी? दिल्ली में? दिल्ली में 0 टेम्परेचर आवा। 0 तो आ रहा है आज ना, अभी ना आ रहा। वो तो ऐसे वो ऐसे ही दिखाते बस, और ऐसे ही दिखावा है, ऐसे ही दिखा रहे हैं। यस यो कुछ ज्यादा ही प्यार हो रहा है। आज दिखाऊं मम्मी ने क्या बनाया। टोपा इधर कुछ दिखाऊंगा। जाओ बाहर मैं तो घर में ही हूँ। टोपा तो सुबह चलिए जाइए ना, घर तो बाहर एंट्री नहीं है दोनों की। ध्यान कर लियो, सुबह के देर खाम खा चलो। दांत मत पड़ तेरे लिए भी है बात। हाँ दोनों पे तीनों पे लागू है, उसने तो पैर लिया। मैं घर में ही हूँ। तू घर में है ना, जब भी ट्यूशन भी जाओगा तो टोपा पहन कर जाइए ना, तो बेशक छुट्टी कर ले। बस घर तो बाहर नहीं बीमार पड़ गए ना जाओगे, तो मुश्किल हो जाएगी ना। फिर ये टोपे मेरा नू समझ बना ये बनाए क्यों है? टोपा पहना नहीं जाता, वो वाली हुडी वाले हुडी उस पहन पर लेंगे। ये नाम टोपा पहने बिना बाहर नहीं निकल जाओ। सीधी सीधी बात शिकायत देती कौन से ना चाहिए होता ऐसी उनका होता ना। मफलर भी है हमारा, हाँ वो भी लपेट लियो कौन से ना अगर जरूरत होता है। भाई देखो टोपा और ये ऊपर का यो, और ये नु को है एक यो हुड्डी बोल रहा है इसे ना, हम तो मैं तो जर्सी कह दिया करूं, ये हुड्डी पहन कर जावांगे नु को मैं। और सुबह जा लेके बजे 8 बजे ये आपको भतीजा ऐसे कह रहा है सेंटा क्लॉज। मेरा भतीजा ऐसे करे मेरे को सेंटा क्लॉज रही रूंगी मैं। सेंटा क्लॉज जाडे तो बचा होना चाहिए, मेरे कोई फर्क ना पड़ता को साई के मैं कह लो। अरे वना वो बात और दिखा दे कौन से का जी कर जाए देखना। क्या होना है? मीठी बात, मीठे चावल मीठी बात बोलते इसको, गुड़ की है ना। कैसे लगे वो ये मैं खाए ना है भाई, गरम गरम है, खावांगे सारे हम इकट्ठे हुए यहाँ खावांगे। वीडियो का कर दिया एंड, सारे बोलो रे बाय। सारे बोलो बाय कब है प्रशांत भाई। अगले व्लॉग जब आप व्लॉग देख रहे हो तो मकर संक्रांति आ चुकी है, तो सारा ने हैप्पी मकर संक्रांति। मतलब हमारी भाषा में बोला था संक्रांत ने नहा धो के हलवा खा गए और उल्टे रजाई हम बढ़ जाइयो बस। हम ना बनावा पर हलवा एक बार, हम कुछ और बना देंगे गरम गरम है ना। प्रशांत पराठे बना रहा जीरा पे, मैं तो प्रशांत के दे पराठे बनाऊंगी है ना। हमारी तो देखी जाओगी। गाजर के बोल आलू ये बनानी है इसकी, आलू के बना दियो। चलो ठीक है भाई, ध्यान रखो। जाडे में बहुत घनी ठंड हो रही है सच्ची में। एक बार तबीयत खराब हो ही रोई, फिर तक कई दिन तक गोता मार जाए आदमी। और किसी को खांसी हो रही हो तो इलाज बता दो। हाँ खांसी हो रही हो तो जो अनियर ने इलाज कराया है बरंडी मंगाओ और छोटा सा पैक बनाओ। नाइट में सबसे लास्ट वाला काम होता है, थोड़ा सा गर्म पानी में 1 घुट वो और 1 घुट पानी मिलाओ और पियो और मुंह दबका कर सो जाओ। कोई राम बाण इलाज है भाई खांसी का, ठंड लागण का। क्या सब ने पता भी होगा, आजमा भी रखा होगा। हमने तो इब्बे आजमाया है भाई। ये छोटे छोटे थे ना जब दिया करते, मैंने सोची छोटे बाल का क्यों आ गया वो। प्रशांत ऐसे कह रहा है 2 पैक बढ़िया है किसी लो और सेट हो सो जाओ। झूठा है। ए भी बना लिए तो थपड़ाऊंगी पहले बताऊं। जी बिनो कहते। हाँ चलो भाई खाना पीना खा लिया। हाँ फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। सारे राम राम, शुभ रात्रि शुभ रात्रि शुभ रात्रि।